नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? मैं यहाँ पे एकदम मस्त हूँ और आशा करता हूँ आप सभी लोग एकदम मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे और अपने अपने कामों के लिए सुबह सुबह निकल रहे होंगे और नाश्ता आपका अच्छा सा हो गया होगा। तो आज दिल्ली के मौसम की बात करें तो मौसम अभी एकदम रुका हुआ है, धीरे धीरे बारिश की बूंदें से गिर रही हैं और आज भी बारिश की पूरी संभावना है। तो देखते हैं आगे कैसा कैसा आज का दिन बीता है। और मेरी तो हालत बहुत ख़राब है आजकल, खांसी एकदम गले में ऐसी जकड़न हो रही है सीने पे। तो आज डॉक्टर के पास जाता हूँ और देखता हूँ कुछ इंजेक्शन वगैरह लगाने होंगे या कुछ भाप भूप लेनी होगी। तो आज लोग तो ज़्यादा बनेगा नहीं। तो दोस्तों डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको ज़रूर दिखाएंगे। तो आशा करता हूँ आप लोगों का प्यार ऐसा ही बिरजू पहाड़ी 39 पे बना रहेगा और जैसे जैसे आपका प्यार बढ़ता चलेगा मेरा YouTube चैनल आगे बढ़ता रहेगा और आपको नई नई खबरें, नई नई न्यूज़, चाहे दिल्ली हो, चाहे पहाड़ों से हो, चाहे जहाँ भी मैं ट्रैवल करता हूँ आपको मिलती रहेंगी। और आपके प्यार मेरे को बहुत बड़ा मोटिवेशन देगा, मैं भी आगे बढ़ते रहूँगा, आप मेरे को आगे बढ़ाते रहोगे। तो आजकल दिल्ली का माहौल ऐसा हो रहा है कि सुबह सुबह तो एकदम माहौल रुका हुआ है, जैसे 8 या 9 बज रहे हैं उसके बाद बूंदाबांदी शुरू है। दिन में एकदम बारिश, कल एकदम झमाझम बारिश हुई थी दिल्ली में, बहुत ज़बरदस्त। टाइम तो पता लग ही नहीं रहा दिल्ली में कि गर्मी पड़ रही है, कूलर थोड़ा सा चल रहे हैं और फिर उसके बाद छुट्टी पे चले जा रहे हैं। कूलरों को ज़्यादा काम करना नहीं पड़ रहा है, पंखे से ही काम चल रहा है आजकल, तो कूलर भी मौज में है। तो इस साल ज़्यादा गर्मी पड़ी नहीं दिल्ली में। और छाता, जो छाते कभी दिखते नहीं थे दिल्ली में, वो छाते जगह जगह देखे जा रहे हैं और छातों की बिक्री भी बढ़ चुकी है दुकानों में। तो दिल्ली में ऐसे मानसून एकदम इतना ज़्यादा बरसता नहीं था, लेकिन आजकल दिल्ली में बस सुबह निकलना घर से तो जाम, जगह जगह जाम, पानी भर रहा है गड्ढों में, जहाँ देखो तहाँ पानी मिल रहा है सड़कों पे और जगह जगह जाम लग रहा है। तो बहुत ही दिक्कत हो रही है सुबह आने में जाने में। जो ड्यूटी वाले हैं, जो रोज़मर्रा ज़िंदगी की जाने वाले लोग हैं, उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और पहाड़ों में तो आपको पता ही है कि जगह जगह पहाड़ गिर रहे हैं सड़कों पे और जो गाड़ी चला रहे हैं ध्यान दें कृपया इस बात का कि पहाड़ फिसल रहे तो गाड़ी एकदम आगे ना बढ़ाएं। अचानक एक दो सीन आपने देखे होंगे कल मीडिया की ओर से देखे होंगे मीडिया में कि एकदम पहाड़ गिर रहे हैं, कहीं टैक्सियों के ऊपर गिर गई, कई लोग दुर्घटनाग्रस्त हो गए। तो संभल के जाएँ जो भी लोग मेरे पहाड़ी भाई बहन या कोई भी जो भी लोग जा रहे हो, कोई पहाड़ से मतलब ये सारे कोई भी लोग और पहाड़ों में जा रहे हो तो एकदम ध्यान रखिए कि मैं गाड़ी कैसे चला रहा हूँ और ऊपर पहाड़ गिर रहा है नहीं गिर रहा है। तो दिल्ली का मौसम ये देखिए आप, सामने से बिल्कुल रुका हुआ है, एकदम पत्ते नहीं हिल रहा है। अभी बारिश हल्की हल्की बारिश की बूंदें पड़ रही है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा था पहाड़ों में संभल के जाएँ, जो पहाड़ों में ट्रेवल कर रहे हैं गाड़ियाँ जो चला रहे हैं धीमे चलाएँ और देखें आगे एक पहाड़ गिर रहा है नहीं गिर रहा है, कहीं पर पत्थर, एक दो पत्थर लुढ़कते हैं, आदमी सोचता है मैं निकल जाऊँगा, लेकिन अचानक जैसी गाड़ी जाती है अचानक वो ऊपर से बड़ा पत्थर या बहुत बड़ा पहाड़ पूरा एकदम बिल्कुल पर्वत के रूप में पूरा बह जाता है पानी के तरह और पूरी गाड़ी क्या है उसके सामने पूरी सड़क ही तबाह कर देता है। तो संभल के जाएं, अपने बच्चों को, अपने आप को खतरों में न डालें, एकदम देख के चलें और कहीं पे पत्थर उधर गिर रहे हो तो एकदम थोड़ा रुक जाएं पहले ही। और सामने ही ना जहाँ पे पत्थर गिरे उसके काफ़ी दूर खड़े हो। कई लोग क्या होते हैं कि पत्थर गिरा वहीं पे सामने देखते रहते हैं, पता चल रहा वो अपने से पहले ही पत्थर गिर गया। तो मैं तो जाऊंगा आज डॉक्टर के पास जाऊंगा और थोड़ा इंजेक्शन वगैरह लगाऊंगा या भाप वूप ले लूँगा। बहुत बुरा हाल है, 7-8 दिन हो गया, आज कुछ जकड़न हो रही है, खांसी बिल्कुल सूखी खांसी, सीने में दर्द हो रहा है। तो बहुत बुरा हाल है। आज मीटिंग भी है, देखते हैं मीटिंग में कैसे जाते हैं, क्या जाते हैं, बड़ा मुश्किल हो रखा है। दूर भी है, खांसी हो रही है, बुखार भी आ रहा है। तो देखते हैं क्या प्रोग्राम होता है। और तो यही मेरे जो भाई लोग हैं जो पहाड़ों में जा रहे हैं, संभल के जाएं, अपने बच्चों को जो यात्रा करा रहे हैं, कोई गांव आ रहा है, कोई गांव से जा रहे हैं या कोई गांव जा रहे हैं या गांव से आ रहे हैं, तो संभल के जाएं। पहाड़ी रास्ते हैं, गाड़ी धीरे चलाएं, देख के चलाएं, अपने आप को बचाएं। कभी नहीं से देर भली, ये आपने अक्सर पहाड़ों के मोड़ों पे पढ़ा होगा, तो बहुत ही अच्छा है कि देर हो जाए भले ही, लेकिन आप सुरक्षित रहेंगे तो आगे भी चलते रहेंगे। और जल्दीबाजी में तो ज़िंदगी खतरे में ही है। तो ज़रूर इन बातों में लोग ध्यान दे रहे होंगे आजकल
तो पहाड़ों में तो आजकल वही हो रहा है कि बस पहाड़ी भाई पी लो चाय। ये नज़ारे आपने जगह जगह देखे होंगे। बस गर्मा गर्म चाय। यहाँ दिल्ली में तो चाय की दुकानें बहुत कम मिलती है, यहाँ तो वो रेस्टोरेंट में तब्दील हो जाते हैं। और यहाँ पे कॉफ़ी शॉप और बिल्कुल शेकों में बात होती है या जाम में बात होती है। तो पहाड़ों में तो पहाड़ों के बार वही होते हैं जो टी स्टॉल होते हैं, उन्हीं को हम पहाड़ी बार बोलते हैं। पहाड़ी बारों में चाय, गर्मा गर्म चाय और समोसे का कुछ अलग ही वैल्यू है। आपने जगह जगह नुक्कड़ों में पहाड़ी की चाय की दुकानें मिल जाती हैं और बहुत ही स्वादिष्ट चाय मिलती है। दोस्तों पहुंच चुका हूँ घर के नज़दीक, तो कपड़े उपड़े चेंज करके जाता हूँ थोड़ा डॉक्टर के पास। आज इंजेक्शन लगाने के लिए बोला है डॉक्टर ने कल। भाप भी लेनी, बहुत बुरा हाल है, ऐसे बाहर नहीं करते। तो कपड़े उपड़े चेंज करके फिर चलते हैं डॉक्टर के पास। ये घर पे आदि उठ चुका है। क्या कर रहा है आदि? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। क्या कर रहे हो? हाँ, नाश्ता हो गया? क्यों नहीं? चलो गुड मॉर्निंग हाय बोल दो सबको। गुड मॉर्निंग दोस्तों। डॉक्टर साहब बताएंगे आपको अपना नाम? विष्णु जी यहाँ पे डॉक्टर साहब। तो ये लगाएंगे हमको इंजेक्शन। काफ़ी दिन से 7-8 दिन हो गए आज। तो ये देखिए अभी लगा रहे। तो अभी मैंने भाप ली और कह रहे इंजेक्शन से एकदम ठीक हो जाएगा। मैं यहीं पे आता हूँ और कम से कम 8-10 सालों से भी यहीं पे। पापा का भी मैंने पाँव को जो कराया था यही से ठीक हुआ था। अभी देखिए इंजेक्शन लगाएंगे और एकदम ठीक हो जाएगा ना? ओके। एकदम मस्त कर देंगे। और हमारे यहाँ पर सर बड़े साहब बैठे हुए हैं, डॉक्टर विपिन जोशी जी, बीडी जोशी जी। और आज बर्थडे है सर का। हैप्पी बर्थडे सर। बहुत बहुत बधाई आपको। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, ऐसे लोगों को स्वस्थ करते रहे हमेशा। और डॉक्टर साहब का यहाँ पे आज बर्थडे है तो बहुत पार्टी होने वाली है शाम को। केक कटने वाला। थैंक यू जी डॉक्टर साहब। 3 गोलियां अभी, 3 शाम को, 4 बजे पुड़िया रात। और ये पुड़िया एकदम बहुत जादूगर पुड़िया बनी है। जादू मंत्र वाली पुड़िया है। हाँ। और पुड़िया में सब कुछ रखा हुआ है। हाँ, तो इसको डॉक्टर साहब बता दीजिए, ये पुड़िया हर दवा के बाद मिलेगी और एकदम। तो आइए आप डॉक्टर बीडी जोशी के पास और अपने एकदम स्वस्थ होके जाइए। थैंक यू। ये बारिश में नहा रहे हैं आज। गिरेगा देख, गिरेगा। तो आज दिल्ली में बहुत जमाजम बारिश हो रही है। देखो बच्चे बिल्कुल मस्ती कर रहे हैं और ये नहा रहे हैं। बस ये देखो, ये आधी और सारा बिल्कुल छत में नहा रहे हैं और जमाजम बारिश हो रही है।